Okay, Bismillahirrahmanirrahim. बस बात है नहीं. So today topic is about jugular venous pressure. इसको हम simply JVP कहते हैं. ठीक है? Jugular venous pressure are simply known as JVP. Actually जो jugular venous pressure है ये हमें क्या बताती है? This is the pressure which tell us the exact pressure in the right atrium. हार्ट के अंदर जो राइट एट्रियल प्रेशर है वो हम किससे मालूम करते हैं? जुगुलर वीनस प्रेशर से. यहाँ पे लिखे दिस इज या दिस मेजर्ड द प्रेशर इनसाइड राइट एट्रियम. ठीक है. तो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट टर्म टू रिमेंबर कि इन द हार्ट वी हैव 4 चैम्बर. ठीक है. 2 एट्रियाज एंड 2 वेंट्रिकल. उन 4 में से वो कौन सा चैम्बर है जो जेवीपी उसकी प्रेशर हमें बताती है सर राइट एट्रियम. तो जेवीपी विल टेल अस द प्रेशर इनसाइड राइट एट्रियम. नेक्स्ट देखें, इट इज ऑलवेज measured in इंटरनल जुगुलर वेन. ये किसके अंदर मेजर करते हैं? इंटरनल जुगुलर वेन. जब आप लोग बाद में हॉस्पिटल ज्वाइन करते हैं तो प्रोफेसर आप लोगों को सिखाते हैं कि इंटरनल जुगुलर वेन को कैसे मालूम करना है. ठीक है. यहाँ पे स्टर्नोक्लीडोमास्टाइड मसल है. उसके साथ ही जब हम पेशेंट को 45 सिंगल पे लिटाते हैं और पेशेंट की नेक या टर्न करते हैं लेफ्ट साइड पे या राइट साइड पे, ये एरिया प्रोमिनेंट हो जाती है. यहाँ पे एक वेन में पल्सेशन होती है जिसको क्या कहते हैं? इंटरनल जुगुलर वेन. उस इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर जो भी प्रेशर होगा इसका मतलब प्रेशर विल बी प्रेजेंट इन द राइट एट्रियम. अब इसका मतलब ये है, देखिए एक्चुअली इसमें आप लोगों ने ये याद रखना है कि फॉर एग्जांपल दिस द हार्ट. ठीक है. तो हार्ट हैज हाउ मेनी चैम्बर? 4. इसके जो 2 ऊपर चैम्बर है स्पेशली वी आर फोकसिंग राइट एट्रियम हियर क्योंकि जुगुलर प्रेशर मेजर द प्रेशर इन द राइट एट्रियम. ये आप लोगों को पता होगा कि राइट एट्रियम को ऊपर से सुपीरियर वीना केवा ओपन होती है. H1 सुपीरियर वीना केवा और नीचे से इंफीरियर वीना केवा. ठीक है. ये कंसेप्ट अब हर एक को पता होना चाहिए. सुपीरियर वीना केवा टेक द deoxy blood from the head and neck area and pour their blood into the right atrium. लेकिन जो सुपीरियर वीना केवा है ये ऊपर एक वेन जो है ना इसके अंदर डायरेक्ट ड्रेन होता है. इस वेन का नाम है इंटरनल जुगुलर वेन. इसका नाम क्या है? इंटरनल जुगुलर. जो ब्रेन से ब्लड आता है. याद है कि नहीं? जो सिग्मॉइड साइनस है या जुगुलर बल्ब है उसके बाद में इंटरनल जुगुलर वेन. और सुपीरियर वीना केवा को एक वेन यहाँ से खुलता है लेकिन वो वेन थोड़ा सा इस तरह टेढ़ा होता है, मतलब सिर ओब्लीक होता है. इसका नाम है एक्सटर्नल जुगुलर वेन. तो जुगुलर वेन आर 2, एक्सटर्नल एंड इंटरनल. इसकी जो रिलेशन है एक्सटर्नल जुगुलर वेन थोड़ा सा इस तरह ओब्लीक होता है लेकिन इंटरनल जुगुलर वेन ड्रेन इनटू सुपीरियर वीना केवा एट 90 एंगल. किस एंगल पे? 90. तो कहने का मतलब यह है कि जो प्रेशर सुपीरियर वीना केवा में होगा तो वो प्रेशर बैक साइड इन 2 वेन से जा सकता है क्या? लेकिन उस वेन से ज्यादा जाएगा जो इसके साथ डायरेक्टली कनेक्टेड है और वो सेम डायरेक्शन में कौन सा वेन है? इंटरनल जुगुलर वेन. अगर यहाँ से हम प्रेशर को पीछे लेके जाए इसमें तो ओब्लीकनेस है ना, तो प्रेशर में चेंजेस आ सकती है. लेकिन अगर ये प्रेशर हम इस साइड पे ले जाए तो बिल्कुल सेम होगा कि नहीं? तो सुपीरियर वीना केवा की प्रेशर एग्जैक्टली हमें कौन सा वेन बताएगा? इंटरनल जुगुलर वेन. इसलिए जुगुलर वीनस प्रेशर शुड बी मेजर्ड इन द इंटरनल जुगुलर वेन. क्लियर है? फिर नेक्स्ट पॉइंट, ये जो सुपीरियर वीना केवा है ये किस एट्रियम को ड्रेन करती है? राइट एट्रियम. तो कहने का मतलब जो प्रेशर राइट एट्रियम में होगा वही प्रेशर सुपीरियर वीना केवा में होगा और सेम प्रेशर किस वेन पे लगेगा? इंटरनल जुगुलर वेन. तो ये सब मेथड जिससे हम इंटरनल जुगुलर वेन की प्रेशर मेजर करें और वो हमें बताए कि व्हाट इज द प्रेशर इन द राइट एट्रियम, दैट इज जुगुलर वीनस प्रेशर, जिसको जेवीपी कहते हैं. इसमें लिखे इट इज measured in cardiac pathology. मतलब बहुत से लोग आते हैं जिसको हार्ट प्रॉब्लम्स होते हैं उसमें हम जेवीपी को मेजर करते हैं. मेजर करने के तरीके आप लोग को प्रैक्टिकल में समझाएंगे लेकिन जेवीपी एक मेथड है, एक तरीका है जो हम कार्डियक पैथोलॉजी में मेजर करते हैं. अब इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर जो नॉर्मल प्रेशर है इसका एक लिमिट होगा कि नहीं? क्योंकि इन आवर इंटरनल जुगुलर वेन नॉर्मल वेन का एक ब्लड मतलब वीनस ब्लड का एक प्रेशर है दैट इज 3 to 4 cm.
कहना है कि जो इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर प्रेशर है वो हम सेंटीमीटर में मेजर करते हैं। किसमें? सेंटीमीटर। इधर देखे हम स्टर्नल एंगल पे रूलर रखते हैं और उस रूलर के ऊपर 1 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर और फिर वेन के अंदर प्रेशर की पीक को देखते हैं कितना सेंटीमीटर जाता है। तो इंटरनल जुगुलर वेन स्टर्नोक्लीडोमास्टाइड मसल के साथ हम रूलर रखते हैं जिससे हम लाइनें खींचते हैं ना, ठीक है, रूलर। तो उसमें सेंटीमीटर के निशान होते हैं कि नहीं? तो इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर जहाँ पे प्रेशर की पल्सेशन जाती है तो वो हम रूलर के साथ कोरिलेट करते हैं कितना सेंटीमीटर जाता है। तो नॉर्मली जुगुलर वीनस प्रेशर इज राउंड अबाउट 3 to 4 सेंटीमीटर। अगर किसी का इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर प्रेशर 4 को क्रॉस करे तो उसको हम फिर रेज जेबीसी कहेंगे। क्या कहेंगे? रेज जेबीसी। अब यहाँ पे लेके इंटरनल जुगुलर वीनस प्रेशर, इसकी कंपोनेंट्स क्या है? व्हाट आर दी कंपोनेंट्स? ठीक है, तो इंटरनल जुगुलर वेन के अंदर देखिए नंबर 1 देयर इज पॉजिटिव पीक, ठीक है, पॉजिटिव पीक एंड नेगेटिव पीक। इंटरनल जुगुलर प्रेशर के अंदर कुछ पीक पॉजिटिव कहलाते हैं और कुछ पीक तो नेगेटिव होते हैं। द पॉजिटिव पीक इन इंटरनल जुगुलर वीनस प्रेशर आर 3। कितने होते हैं? 3। और जो नेगेटिव पीक है दे आर ऑन 2 इन नंबर। अब जो हम डिस्कस करेंगे कि पॉजिटिव पीक क्या है और नेगेटिव पीक क्या है। लेकिन जब इंटरनल जुगुलर वीनस प्रेशर हम ड्रा करेंगे तो उसमें पॉजिटिव पीक 3 आएगी और नेगेटिव पीक 2 आएगी। ठीक है जी। अब देखें यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल हम ड्रा करें जैसे पॉजिटिव पीक और नेगेटिव पॉजिटिव, देखें एसी डिफ्लेक्शन जो अपवर्ड जाए इसको हम क्या कहेंगे? पॉजिटिव पीक। फिर इस तरह थोड़ा सा ये नीचे आएगी तो ये क्या है? नेगेटिव। फिर थोड़ा सा ऊपर जाएगी पॉजिटिव, फिर नीचे आएगी, फिर ऊपर जाएगी और फिर नीचे आएगी। दिस इज कॉल्ड जुगुलर वीनस प्रेशर वेव फॉर्म। तो क्या कहते हैं? वेव फॉर्म कहते हैं। इधर देखें यहाँ पे ये पॉजिटिव पीक है कि नेगेटिव? पॉजिटिव। फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। तो जुगुलर वीनस प्रेशर के अंदर 3 पॉजिटिव पीक्स होती है और इसमें ये जो नीचे आ रहा है ये कौन सा पीक है? नेगेटिव। और इसके अलावा यहाँ पे ये कौन सा आ रहा है? ये भी नेगेटिव है। और यहाँ पे भी ये आखिर में जो खत्म होगा ये हम थर्ड लेंगे, लेकिन मोस्टली हम इन दोनों को कंकरेंट कंसीडर करते हैं। ठीक है, तो वैसे नेगेटिव पीक एट द एंड तक भी ठीक जाती है, लेकिन हम पीक वाले 2 पीक से कंसीडर करते हैं, इससे क्वेश्चन ज्यादा आते हैं। ठीक है, तो एक्चुअली जब हम इस वेव फॉर्म को अभी डिस्कस करेंगे, ये वेव फॉर्म किस तरह बनती है, इसका तरीकेकार क्या है। तो अब देखे डायग्राम ऑफ एबीसी वेव फॉर्म, इसकी जो वेव फॉर्म है ये किस तरह बनती है, यहाँ तक समझ गए कि नहीं? तो जुगुलर वीनस प्रेशर ये हम किस वेन के अंदर मेजर करते हैं? इंटरनल जुगुलर वेन। और जुगुलर वीनस प्रेशर हमें किस चेंबर की प्रेशर बताती है? राइट एट्रियम की बताती है। ये मेन की पॉइंट है। अब यहाँ पे इसको जब हम डिटेल से डिस्कस करने जाएंगे तो देखें इसमें हमने कुछ चीजें याद रखनी है। मैं एक डायग्राम ड्रा करूंगा साथ में और बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, उस डायग्राम के जरिए हल करेंगे। हमारा टारगेट होगा किस एट्रियम को? कवर, राइट एट्रियम। तो देखें ऐसा करें, आप लोग साइड पे एक डायग्राम ड्रा करें और इस डायग्राम के साथ इसको हम हल करने की कोशिश करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल द हार्ट, इस 4 चेम्बर्ड हार्ट के अंदर दिस इज फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पे एट्रियल सेप्टम ड्रा करें, दिस इज द एट्रियल सेप्टम, दिस इज द वेंट्रिकुलर सेप्टम। तो दिस इज द राइट एट्रियम। ये क्या है? राइट एट्रियम। फिर राइट एट्रियम से ब्लड जाएगी राइट ऑफ वेंट्रिकल में, लेकिन इसके दरमियान यहाँ पे क्या होता है? वेरी गुड, यहाँ पे ट्राइकस्पिड वॉल होता है। देखिए ये बातें बार बार रिपीट होती है, लेकिन आप लोगों ने थोड़ा सा फोकस करना है। कार्डियोलॉजी एक ऐसी सिस्टम है इसमें हर एक बात बार बार रिपीट होती है। ठीक है, ये वॉल आज भी पढ़ेंगे, 2 दिन बाद भी पढ़ेंगे, लेकिन इसके अंदर मेन पॉइंट याद रखें। यहाँ पे कौन सी वीना केवा ओपन होती है? सुपीरियर वीना केवा। ठीक है, और सुपीरियर वीना केवा को डायरेक्टली जो वेन ड्रेन करता है वो इंटरनल जुगुलर वेन है। तो दैट इज इंटरनल जुगुलर, दैट इज सुपीरियर वीना केवा। क्लियर है? ओके, अब जब ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है हम इसको इसलिए फोकस करते हैं क्योंकि वी आर फोकसिंग ऑन द राइट साइड ऑफ द हार्ट, क्योंकि जो जुगुलर वीनस प्रेशर है वो किस एट्रियम को शो करता है? राइट एट्रियम। तो हमने राइट साइड को फोकस करना है। जब इस एट्रियम के अंदर ब्लड आती है ये वाल्व क्लोज होता है। क्या होता है? क्लोज। और जब इसके अंदर ब्लड बढ़ जाता है ये वाल्व क्या हो जाता है? ओपन हो जाता है। और आखिर में इस एट्रियम को क्या करना पड़ेगा? कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। बात समझ गए कि नहीं? तो देखें अगर एक एट्रियम है वो क्या करे? कॉन्ट्रैक्ट। वो जोर से कंट्रैक्ट करे तो उसका मतलब ये है कि प्रेशर ज्यादा होगा कि कम?
ज्यादा होगा। कंट्रैक्शन का मतलब ये है इंक्रीज द प्रेशर। इसका मतलब ये है कि जब राइट एट्रियम क्या करे, कंट्रैक्ट करे, तो मतलब वेव के ऊपर कोई असर होगा कि नहीं। अब इधर देखिए ये जो जेबीपी वेव है ये इस तरह आएगा। फॉर एग्जाम्पल ये जो फर्स्ट अपवर्ड पीक है ये वाला, ये फर्स्ट अपवर्ड, ये हमें ये बताता है कि एट्रिया क्या हो चुकी है, कॉन्ट्रैक्ट हो चुकी है, और उस कंट्रैक्शन की वजह से राइट एट्रियम से ब्लड किधर गई है, राइट वेंट्रिकल में गई है। बात समझ गए क्या नहीं। तो राइट एट्रियल कंट्रैक्शन इन द जेबीपी विल शो फर्स्ट अपवर्ड पीक। ठीक है, जो अपवर्ड पीक है फर्स्ट वन, ये राइट एट्रियल क्या शो करता है, कॉन्ट्रैक्शन शो करता है। अब देखें इसको, और इसको हम वेव कह सकते हैं कि नहीं, दिस इज कॉल्ड ए वेव। इसको हम क्या कहते हैं, ए वेव कहते हैं। अब एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं वो आप लोगों ने लिख रहे हैं यहाँ पे लिखे। एग्जामिनर ये पूछेगा कि जुगुलर वीनस प्रेशर की वेव में जो ए वेव बनती है इसका वजह क्या है। तो ए वेव डिनोट राइट एट्रियल कंट्रैक्शन। ये क्या शो करती है, एट्रियल कंट्रैक्शन, राइट एट्रियल कंट्रैक्शन। और कंट्रैक्शन को हम डायस्टोल भी कह सकते हैं, राइट एट्रियल सिस्टोल या राइट एट्रियल कंट्रैक्शन इसको कहते हैं। बात समझ गए क्या नहीं। अब जब एट्रियम कंट्रैक्ट करे, जब देखें यहाँ पे एट्रिया कंट्रैक्ट हो रही थी और यहाँ पे इसकी मैक्सिमम कंट्रैक्शन खत्म हो गई है। बात समझ गए। अब इसके बाद आप लोग मुझे ये बताएं कि जब एट्रिया कंट्रैक्ट करेगी तो इस वाल पे प्रेशर लगेगा कि नहीं। और जब इस वाल पे प्रेशर लगेगा इट शुड बी रिमेन क्लोज और ओपन। जब ये वाल ओपन हो जाएगा तो ब्लड तो नीचे आएगा, तो ब्लड नीचे आएगा तो यहाँ का ब्लड खत्म हो गया है। जब ये खत्म हो जाता है तो फिर ये एट्रिया की क्या स्टार्ट हो जाएगी, रिलैक्सेशन, डायस्टोल स्टार्ट होगी। और जब एट्रिया की रिलैक्सेशन स्टार्ट होगी तो प्रेशर बढ़ेगी कि कम हो जाएगी, तो वेव ऊपर जाएगी कि नीचे। तो इसके बाद नेगेटिव पीक जाएगी, इसके बाद क्या जाएगी, नेगेटिव पीक। तो यहाँ पे जो वेव है इधर देखेंगे ये जो नीचे की तरफ आई है दिस शोज एट्रियल रिलैक्सेशन। ये हमें क्या शो करती है, एट्रियल रिलैक्सेशन। और इस वेव को हम कहते हैं एक्स डिसेंट। इसको क्या कहते हैं, एक्स डिसेंट। तो यहाँ पे लिखे या इसको हम कहते हैं एक्स डिसेंट। डिसेंट का मतलब नीचे आना, तो इसको हम क्या कहते हैं, एक्स डिसेंट कहते हैं। बात समझ गए क्या नहीं। यहाँ पे नेक्स्ट अगर मैं लिखता हूँ तो व्हाट इज मेंट बाय एक्स डिसेंट, यानी एक्स डिसेंट इज नथिंग बट दिस इज राइट एट्रियल रिलैक्सेशन। ऐसा है कि नहीं, ये राइट एट्रियम की क्या है, रिलैक्सेशन है, व्हिच इज कॉल्ड राइट एट्रियल डायस्टोल। इसको हम क्या कहते हैं, राइट एट्रियल डायस्टोल भी कहते हैं। बात समझ गए कि नहीं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं। इधर देखें इसके बाद जो नेक्स्ट फेज आएगी इसमें हमारे पास मेन पॉइंट क्या है। इधर देखिए यहाँ पे एक पॉइंट याद रखिए। अब ब्लड किसके पास है, वेंट्रिकल के पास। ये वेंट्रिकल ब्लड से भर गई है, यहाँ पे ब्लड तो खत्म हुआ है ना, तो यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल क्या हो जाएगा, क्लोज। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, जब ट्राइकस्पिड वाल क्लोज हो जाता है तो आगे तो पल्मोनरी वैसे भी क्लोज है। अब ये वेंट्रिकल के अंदर वो वॉल्यूम है जिसके साथ न ब्लड ऐड हो रहा है न इससे डिलीट हो रहा है। ये आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन फेज है। कौन सा है, आइसोवॉल्यूमेट्रिक। और यहाँ पे ओपनिंग क्लोजिंग ऑफ द वाल्व की वजह से हमें S1 हर्ट साउंड आता है। कौन सा साउंड, S1, कल बताया था कि नहीं। अब यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा फोकस करना है। देखें तो जब राइट एट्रियम अपना पूरा ब्लड किसको दे दे, राइट वेंट्रिकल, तो ट्राइकस्पिड वाल्व बिकम क्लोज। ये क्या हो जाएगा, क्लोज। लेकिन ट्राइकस्पिड वाल्व के अंदर लीफलेट्स होती है। क्या होती है, लीफलेट, कोडिटेंडली, पेपिली, ये नाम सुना है क्या नहीं। इसके अंदर लीफलेट्स। अब देखें ये जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये जब बंद होता है, इधर देखें बंद, तो ये जब इनिशियली बंद होता है तो पूरा ब्लड तो वेंट्रिकल में है। तो ये जो वेंट्रिकल का ब्लड है अब ये आगे जाने की कोशिश करेगा, लेकिन आगे स्टिल वाल क्या है, बंद है। तो ये इस वॉल्यूम का थोड़ा बहुत प्रेशर बैकवर्ड इस वाल पे जाएगा कि नहीं। लेकिन ये वाल तो क्या है, क्लोज है, वापस तो ब्लड जाएगा नहीं जब तक वाल ठीक है। इस वाल को थोड़ा सा ऊपर की तरफ बल्ज करेगा कि नीचे, ऊपर की तरफ बल्ज करेगा। और जब ये थोड़ा सा भी ऊपर की तरफ जाएगा तो राइट एट्रियम की डायमीटर ज्यादा होगी कि कम होगी। और जब डायमीटर कम हो जाएगी तो प्रेशर क्या हो जाती है, ज्यादा। उसके बाद एक्स के बाद जो वेव आएगी अपवर्ड जाएगी कि डाउन, अपवर्ड जाएगी क्योंकि प्रेशर बढ़ जाती है। बात समझ गए कि नहीं। मैं एक दफा फिर से रिपीट करता हूँ, ये समझना इंपोर्टेंट है। फिर से राइट एट्रियम जब कंट्रैक्ट करता है, राइट एट्रियम की जब क्या होती है, कंट्रैक्शन, तो प्रेशर ज्यादा होगी कि कम, ज्यादा। उसको हम कहते हैं ए वेव। क्या कहते हैं, ए वेव। जब वो कंट्रैक्ट करेगा तो वो अपना ब्लड राइट वेंट्रिकल को देगा और उस टाइम पे ट्राइकस्पिड वाल्व क्या रहेगा, ओपन रहेगा। क्या रहेगा, ओपन रहेगा। अब जब ब्लड वेंट्रिकल में आ चुकी है तो उसके बाद ये वाल्व क्या हो जाएगी,
एरिया की कंट्रैक्शन खत्म होगी, क्या स्टार्ट हो जाएगी, रिलैक्सेशन। और जहाँ पे रिलैक्सेशन होगी तो वहाँ पे प्रेशर क्या हो जाएगा, कम। एरियल की रिलैक्सेशन को इस वेव के अंदर किससे डिनोट किया जाता है, एक्स डिसेंट से। अपवर्ड जाने का मतलब एरियल सिस्टोल है और इसका मतलब एरियल डायस्टोल है, या इसका मतलब एरियल कॉन्ट्रैक्शन है, इसका मतलब एरियल रिलैक्सेशन है। बट वी आर फोकसिंग राइट एट्रियम, विच एट्रियम, राइट एट्रियम। बात समझ आ रही कि नहीं। अब इधर देखिए, जब ब्लड अब किसके पास आए हैं, राइट वेंट्रिकल, इसमें तो ब्लड आगे पल्मोनरी आर्टरी को देना है, लेकिन स्टिल पल्मोनरी वाल्व क्या है, क्लोज है। ट्राइकस्पिड वाल्व भी क्या है, क्लोज। नाउ दिस वेंट्रिकल एक्ट इज अ क्लोज चेंबर। बात समझ गए कि नहीं। इसमें वो ब्लड है जिसको ना आ रही है ना उससे जा रही है, फॉर अ व्हाइल, ठीक है। ये आइसोवॉल्यूमेट्रिक क्या है, कंट्रैक्शन है, क्योंकि आप वेंट्रिकल ने क्या करना है, कंट्रैक्ट। तो जब ये कंट्रैक्ट करेगा तो उसकी प्रेशर जैसे आगे प्रेशर जाएगा तो इस तरह कुछ प्रेशर किधर जाएगा, बैक से। बैकवर्ड ट्राइकस्पिड वाल्व को बल्ज करेगा ऊपर की तरफ के नहीं। और जब ये बल्ज होगा इस राइट एट्रियम की जो वॉल्यूम है, पहले तो देखिए इतना था ना, अब ये थोड़ा सा बल्ज हो गया है, इतना हो गया। तो यहाँ पे बल्जिंग की वजह से वॉल्यूम क्या हो गया, कम। तो जब जगह कम होगा तो प्रेशर ज्यादा, तो उसके बाद पीक ऊपर जाएगी कि नीचे, ऊपर जाएगी। अब समझ गए क्या नहीं। इस जेवीपी का मतलब एक्चुअली फ्लक्चुएशन ऑफ प्रेशर है, इनसाइड विच एट्रियम, राइट एट्रियम। क्लियर है कि नहीं। तो यहाँ पे इसके बाद लेकिन एक और पॉइंट, यहाँ पे जो प्रेशर बढ़ेगी वो बहुत ज्यादा बढ़ेगी कि थोड़ा सा कम बढ़ेगी, कम बढ़ेगी, क्योंकि ये वॉल्यूम की वजह से नहीं है, जस्ट थोड़ी सी फ्लेक्स की वजह से है जो ट्राइकस्पिड वाल्व है। तो मतलब ये है कि डिसेंट ऊपर जाएगी लेकिन बहुत कम जाएगी, इस तरह मतलब बहुत कम होगी, ठीक है। इसको हम कहते हैं सी वेव। क्या कहते हैं, सी वेव कहते हैं। यार समझ गए कि नहीं। जेवीपी अंडरस्टैंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको हम क्या कहते हैं, सी वेव। तो यहाँ पे लिखे तो व्हाट इज मेंट बाय सी वेव। ये सी वेव का मतलब क्या है। तो अगर सी वेव आ जाए तो सी वेव के बारे में याद रखना है। तो इसमें एट्रिया जनाब ये डायस्टोल में है कि सिस्टोल में, एट्रियल रिलैक्सेशन, ठीक है। व्हेन, ये बात इसके साथ अंदर अब इंपॉर्टेंट है, व्हेन ट्राइकस्पिड वाल्व बल्ज अपवर्ड, कह सकते हैं कि नहीं। जब ट्राइकस्पिड वाल्व को हम अपवर्ड की तरह क्या करें, बल्ज करें, ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन, दैट इज कॉल्ड सी वेव। इसको क्या कहेंगे, सी वेव कहेंगे। आई थिंक इट्स क्लियर नाउ, ठीक है। अब यहाँ पे ये बात इसलिए लिख रहा हूँ कि हम एट्रियल डायस्टोल को एक्स डिसेंट से डिफरेंशिएट करें, क्योंकि एक्स डिसेंट जो है इसमें तो एट्रिया की क्या हुई है, रिलैक्सेशन, लेकिन अभी तक ट्राइकस्पिड वाल्व पे इतना प्रेशर नहीं बढ़ा है कि वो ऊपर की तरफ बल्ज कर जाए। बात समझ गए कि नहीं। अब एट्रिया रिलैक्स पड़ी है, लेकिन जब ये वेंट्रिकल कंट्रैक्शन स्टार्ट कर रही होगी तो उस टाइम इस ट्राइकस्पिड का थोड़ा सा पार्ट किधर जाता है, ऊपर, जिसकी वजह से वॉल्यूम ऑफ द एट्रिया कम होगा तो प्रेशर क्या हो जाएगा, ज्यादा। इसको हम सी वेव कहेंगे, इसको क्या कहेंगे, सी वेव कहेंगे। बात समझ गए कि नहीं। अब आते हैं नेक्स्ट की तरफ। इधर देखिए, नेक्स्ट ये है कि अब वेंट्रिकल की क्या हो जाएगी, शाबाश, कंट्रैक्शन। जब ये कंट्रैक्शन होगी, अब ये थोड़ी सोचने वाली बात, जब वेंट्रिकल की कंट्रैक्शन होगी तो फिर ये वाल ओपन होगा कि नहीं, पल्मोनरी वाल ऑन द राइट साइड, एओर्टिक वाल ऑन द लेफ्ट साइड, क्योंकि दोनों वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट एट वन टाइम। लेकिन वी आर फोकसिंग राइट साइड ऑफ द हार्ट, तो हम राइट वेंट्रिकल को फोकस करेंगे। तो जब ये कंट्रैक्शन स्टार्ट करेगी तो ब्लड नीचे जाएगी कि ऊपर जाएगी, शाबाश, ब्लड नीचे जाएगी। और जब ये ब्लड नीचे जाएगी तो इस तरह पानी का बहाव अगर नीचे तेज है तो ऊपर से कुछ चीज अपने साथ खींचेगी कि नहीं। तो जब इनिशियली वेंट्रिकल कंट्रैक्शन स्टार्ट कर रही होती है और दोनों वाल क्या होते हैं, क्लोज, तो इस ट्राइकस्पिड पे थोड़ा सा अपवर्ड बल्ज करता है। बात समझ गए। लेकिन वंस दिस वाल इज ओपन, ब्लड कम एट रश, रैपिड फिलिंग, रैपिड इजेक्शन, किसकी वजह से, रैपिड इजेक्शन। तो ये गश ऑफ द ब्लड जो है कि इस वाल को अपनी तरफ थोड़ा सा खींच खिलाएगा कि नहीं। ये जो ट्राइकस्पिड वाल है ये रैपिड इजेक्शन फेज में ऊपर जाएगी कि नीचे आएगी। तो जब ये नीचे आएगी तो यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ गया कि कम, बढ़ गया तो प्रेशर कम हो गया। बात समझ गए कि नहीं। तो वे ऊपर जाएगी कि नीचे, फिर नीचे आएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। इसमें समझाने वाली चीजें बहुत ज्यादा है। तो यहाँ पे जो वेव है इसके बाद ये किधर जाएगी, नीचे जाएगी, इस तरह वेव आएगी। बात समझ गए कि नहीं। इसको हम कहते हैं एक्स प्राइम। इसको क्या कहते हैं, एक्स
डिसेंट। एक्स ये माइनस का मतलब प्राइम होता है, एक्स प्राइम डिसेंट इसको कहते हैं। तो एक्स प्राइम डिसेंट के सामने लिखें एक्स प्राइम डिसेंट, एक्स प्राइम डिसेंट। एक्स प्राइम डिसेंट के सामने आप लोगों ने लिखना है कि व्हाट इज एक्स प्राइम डिसेंट शोज। ये आपको क्या बता रहे हैं? शाबाश, एनीवन? एट्रियल सिस्टोल और डायस्टोल? हाँ, वेरी गुड। एट्रियल डायस्टोल व्हेन ट्राइकस्पिड इज हैंगिंग टुवर्ड राइट वेंट्रिकल। क्लियर है? ये बात इसके साथ लिखनी है। व्हेन ट्राइकस्पिड वॉल इज हैंगिंग इन विच वेंट्रिकल? टुवर्ड राइट वेंट्रिकल। यार ये सबसे आसान वर्ड में बता रहा हूँ, ठीक है? तो कोशिश करें प्लीज इसको समझने की कोशिश करें, ठीक है जी? अब ये जेवीपी वेव फॉर्म बन रही है, एग्जाम ये जाता है कौन सा वेव क्या शो कर रहा है, ठीक है? अब यहाँ पे आप लोगों को पता चल गया ट्राइकस्पिड वॉल आप लोगों को पता है क्लोज है अभी के ओपन है? खबर क्लोज है। क्या है? क्लोज है। वेंट्रिकल से ब्लड बाहर चला गया है कि नहीं? अब ये जो एरिया है ये रिलैक्स है कि कंट्रैक्ट है? रिलैक्स है। तो इससे इसको ब्लड आ रही है कि नहीं? हाँ जी, इसको ब्लड आ रही है। और जितना ब्लड की क्या होती जाएगी? वॉल्यूम बढ़ती जाएगी, तो इंट्रा एट्रियल प्रेशर भी बढ़ता जाएगा। क्या हो जाएगा? बढ़ता जाएगा। जब प्रेशर ज्यादा होगा, एट्रिया के अंदर प्रेशर ज्यादा होगा, तो स्ट्रोक अपवर्ड जाएगी कि डाउनवर्ड? अपवर्ड जाएगी। किधर जाएगी? अपवर्ड जाएगी। तो यहाँ पे इसके बाद जो नेक्स्ट स्ट्रोक है ये भी किधर जाएगी? अपवर्ड जाएगी। एंड दिस अपवर्ड स्ट्रोक इज नोन एज वी वेव। इसको क्या कहते हैं? वी वेव कहते हैं। इसको हम कहते हैं वी वेव। अब इधर देखिएगा ना, बहुत आसान। यहाँ पे आप लोगों ने लिखना है कि दिस इज कॉल्ड वी वेव। वी वेव अगर एग्जाम में आ जाए कि वी वेव का मतलब क्या है? वी वेव इन द जेवीपी शो व्हाट? दैट शोज इंक्रीज राइट एट्रियल प्रेशर। ये क्या शो करता है? इंक्रीज राइट एट्रियल प्रेशर ड्यू टू इंक्रीज फिलिंग। किस वजह से? इंक्रीज फिलिंग की वजह से। इंक्रीज फिलिंग की वजह से। यहां तक क्लियर है कि नहीं? ये वी वेव है, ठीक है? अब इसके बाद जब वेंट्रिकल ब्लड से क्या हो जाएंगे? भर जाएंगे, तो प्रेशर इन द वेंट्रिकल विल बी मोर और लेस? हाँ, मोर। प्रेशर सपोज ज्यादा होगा तो वो प्रेशर इतना होगा कि वो फिर किसको ओपन करे? ट्राइकस्पिड वॉल। तो रैपिड फिलिंग होगी कि नहीं? कल रैपिड फिलिंग 70% ब्लड देता है और स्लो फिलिंग 20% और एट्रियल सिस्टोल 10%। तो जब वॉल्यूम ऑफ द ब्लड इतना आ जाए कि सारा एट्रियम भर जाए, तो वो वॉल्यूम इस वॉल को ओपन कर सकेगी क्या? नहीं। और वो स्पीड के साथ ब्लड वेंट्रिकल में शुरू करेगी, उसको रैपिड फिलिंग कहते हैं। तो रैपिड फिलिंग में जितना ज्यादा ब्लड नीचे जाएगा तो ऊपर प्रेशर कम रह जाएगा कि ज्यादा? कम। तो इसके बाद फिर वेव किधर जाएगी? नीचे जाएगी। किधर जाएगी? नीचे जाएगी। और इस वेव को हम कहेंगे, इसको वाई डिसेंट कहते हैं। वेरी गुड। क्या कहेंगे? वाई डिसेंट कहते हैं। तो वाई डिसेंट का मतलब ये है, इधर देखे, वाई डिसेंट का मतलब ये है कि इसमें ट्राइकस्पिड वॉल ओपन है कि क्लोज है? शाबाश, ओपन है। तो वाई डिसेंट का मतलब जेवीपी में क्या है? ये इंपोर्टेंट है। दिस इज कॉल्ड एट्रियम एम्प्टीइंग देयर ब्लड इनटू वेंट्रिकल। इसमें एट्रिया अपना ब्लड किसको दे रही है? वेंट्रिकल को दे रही है। यहाँ पे लिखे the right atrium emptying blood into right of ventricle। अब इधर देखे ना, जब ब्लड आएगा रैपिड आएगा फिर स्लो आएगा ना, रैपिड आएगा फिर स्लो। तो इस वाई डिसेंट के अंदर कितना % ब्लड आएगा? 90%। रैपिड प्लेन एंड स्लो, तो फिर कितना रह जाएगा? 10। और वो एट्रियल किस में जाएगा? तो फिर ये वेव आएगा और ये जेवीपी रिपीट हो जाएगा। क्लियर है क्या नहीं? तो हमने इसमें 90% ब्लड देना है और इसके बाद यहाँ से फिर एट्रियल क्या स्टार्ट होगा? कंट्रैक्शन। जो रिमेनिंग 10% ब्लड वेंट्रिकल को देगा और वो ए वेव की देगा। तो जेवीपी बिल्कुल है। अब इधर देखे ना, जेवीपी के अंदर कुछ चीजें अपवर्ड स्ट्रोक है, कुछ क्या है? डाउनवर्ड है। टोटल की अगर हम बात करें तो ए सी बी दीज आर द अपवर्ड पीक, लेकिन एक्स और एक्स डिसेंट और वाई दैट इज नोन एज डाउनवर्ड पीक। ठीक है, ये है जेवीपी वेव फॉर्म। ऐसा एमसीक्यू पेपर नहीं होगा जिनमें से क्वेश्चन इससे ना आए। जेवीपी का क्वेश्चन हमेशा आता है एग्जाम के अंदर। तो जेवीपी अगर हमें यहाँ पे जुगुलर वीनस प्रेशर लेते हैं तो हमें इनडायरेक्टली ये बताता है कि हार्ट के अंदर किस चेंबर का प्रेशर क्या है, राइट एट्रियम का प्रेशर क्या है। क्योंकि इंटरनल जुगुलर वेन ड्रेन एंड टू वीना केवा और
केवा डायरेक्टली ड्रेन इनटू द राइट एट्रियम। तो जो जुगुलर वीनस प्रेशर होगा वो इनडायरेक्टली राइट एट्रियम का प्रेशर होगा। क्लियर है कि नहीं? अगर किसी का जेवीपी रेस है ज्यादा है तो कहाँ का प्रेशर ज्यादा होगा? राइट एट्रियम। इसका मतलब राइट एट्रियम में या तो ब्लड का आना ज्यादा है या वो आगे ब्लड दे नहीं सकता, तो उसके अंदर प्रेशर क्या हो गया है? इंक्रीज हुआ है, इसलिए जेवीपी क्या है? इंक्रीज है। क्लियर है? मैं आखिर 1 मिनट में दोबारा रिपीट करता हूँ, लिखना नहीं है, सारे इधर फोकस करें, इसको समझने की कोशिश करें। इधर देखें, आप लोग माइंड बनाकर इसको देखें, इस तरह सोचें कि एट्रियस का काम है ब्लड लेना, वेंट्रिकल का काम ब्लड देना है, क्योंकि एट्रिया बॉडी से ब्लड लेता है, फिर वो वेंट्रिकल को देता है और पूरी बॉडी को डिस्ट्रीब्यूट करने किसका काम है? वेंट्रिकल। जो पंपिंग चेंबर है वो वेंट्रिकल से। अब देखें, हमारी जो हेड एंड नेक है, यहाँ से वापस वीनस ब्लड लाने वाला जो मेजर वेन है वो सुपीरियर वीना केवा है, लेकिन सुपीरियर वीना केवा को ऊपर से एक वेन ड्रेन करते हैं, कॉल्ड इंटरनल ट्यूबुलर वेन, और दिस इज कॉल्ड वाल्वलेस वेन। इसके अंदर कोई वाल्व नहीं होता। अगर इस वेन के अंदर इस तरह वाल्व होता, इस तरह कुछ वेन में वाल्व होते कि नहीं, अगर इसमें वाल्व होता तो इस प्रेशर को ट्रांसमिट करने में रुकावट आती कि नहीं? इंटरनल ट्यूबुलर वेन के अंदर वाल्व नहीं है, तो इसके मतलब ये बिल्कुल फ्री है, तो बिल्कुल जो प्रेशर इधर होगा वो इधर भी होगा। इंटरनल ट्यूबुलर वेन में प्रेशर मेजर करने का एक वजह ये भी है कि डू नॉट कंटेन एनी वाल्व, इससे वाल्वलेस होता है। अब इधर देखें, जब ब्लड, ये जो इंटरनल ट्यूबुलर वेन है, ये ब्लड किसको देगा? सुपीरियर वीना केवा, और सुपीरियर वीना केवा किसको देगा? राइट एट्रियम। बात समझ रहे हैं कि नहीं? राइट एट्रियम में जब ब्लड आएगा ये रिलैक्स होगा, क्या होगा? रिलैक्स। अब जब उस टाइम पे जो राइट एट्रियम है, राइट एट्रियम वो रिलैक्स होगा और ट्राइकास्पिड वाल्व भी क्या होगा? क्लोज होगा। बात समझ गए कि नहीं? ये क्या होगा? क्लोज। एकदम जब राइट एट्रियम ब्लड से क्या हो जाए? भर जाए, ये भर जाए ब्लड से, ये वाल्व क्या हो जाएगा? ओपन। तो रैपिड फिलिंग होगी क्या? नहीं, फिर क्लोज। ये हमें वाई डिसेंट बताता है, क्या बताता है? वाई। अब जब रैपिड फिलिंग होगी, लो फिलिंग होगी, और ट्राइकास्पिड वाल्व क्या होगा? ओपन। तो मतलब नीचे जा रहे हैं ना प्रेशर, यहाँ पे 90% ब्लड अब किधर गया है? वेंट्रिकल। यहाँ पे 10% रहा है ना, तो ब्लड का वॉल्यूम कम है तो प्रेशर भी क्या है? कम है, तो डिसेंट वाई होगा। क्लियर है? मैं यहाँ से आप लोगों को समझा रहा हूँ। फिर कितना परसेंट ब्लड रह गया है? उस 10% को वेंट्रिकल में देने के लिए एट्रियम क्या करना पड़ेगा? कंट्रैक्ट। और उसकी जो कंट्रैक्शन है उसमें प्रेशर ज्यादा होगी कि कम? तो पीक विल बी अपवर्ड, व्हिच इज कॉल्ड ए वेव। तो ए वेव शोज एट्रियल कंट्रैक्शन, नंबर 1। फिर जब एट्रिया अपना ब्लड इसको पूरा का पूरा देगी तो ये जो माइट्रल वाल है ये बंद हो जाएगा। क्या हो जाएगा? और जब ये बंद होगा तो एट्रिया की क्या स्टार्ट होगी? रिलैक्सेशन। उस डायस्टोल को जेवीपी में कौन बताता है? एक्सटेंड। तो एट्रियल सिस्टोल इज ए वेव बट एट्रियल डायस्टोल इज एक्सटेंड। बात समझ गए क्या? नहीं, फिर से सुन ले। यहाँ पे जब अब ये रिलैक्स है कि नहीं? रिलैक्स है। अब ब्लड किसके पास है? वेंट्रिकल। आगे वाल भी बंद है, ऊपर भी बंद है। अब इसमें प्रेशर ज्यादा है, ये कुछ प्रेशर आगे भी लगाएगा, कुछ बैकवर्ड लगाएगा। बैकवर्ड प्रेशर से जब एट्रिया रिलैक्स होगा फिर ट्राइकास्पिड थोड़ा सा अपवर्ड बल्ज करेगा। तो जब ये अपवर्ड बल्ज होगा इसके अंदर प्रेशर बढ़ेगा कि नहीं? लेकिन बहुत ज्यादा नहीं बढ़ेगा, बहुत कम बढ़ेगा, इसलिए पीक बहुत कम आते हैं सी वेव से। क्लियर है कि नहीं? तो सी वेव राइट एट्रियम के अंदर इंक्रीज वो प्रेशर है जो किस वाल्व की बल्ज की वजह से होता है? ट्राइकास्पिड। क्लियर है? फिर इसके बाद जब यहाँ पे पल्मोनरी वाल्व क्या हो जाए? आगे ओपन हो जाए। पल्मोनरी वाल्व ओपन हो जाए तो ब्लड तो नीचे आएगी, तो उस जोर से ये ब्लड किसको भी खींचेगी? ट्राइकास्पिड वाल्व। तो ट्राइकास्पिड वाल्व जब नीचे खींचा जाएगा तो यहाँ पे प्रेशर कम होगा कि नहीं? तो दैट इज नोन एज हमारे पास एक्स प्राइम डिसेंट है। क्लियर है? एक्स क्या है? प्राइम डिसेंट है। बात समझ गए? इसके बाद यहाँ पे जब वेंट्रिकल बाहर ब्लड निकालेगी तो ऊपर से तो कौन ब्लड लेता रहेगा? एट्रिया। और एट्रिया के अंदर जितना ब्लड आएगा तो उतना प्रेशर भी ज्यादा, दैट इज कॉल्ड सी वेव। इसको कहते हैं इंक्रीज राइट एट्रियल प्रेशर ड्यू टू इंक्रीज ऑफ फिलिंग। ठीक है? और जब ये फिल हो जाएगी तो फिर वो ब्लड वॉल्यूम इतना काबिल होगा कि वो किस वाल्व को दोबारा ओपन करें? ट्राइकास्पिड वाल्व। तो रैपिड फिलिंग, क्लोज फिलिंग की वजह से जब 90% ब्लड नीचे आएगा तो यहाँ की वॉल्यूम क्या हो जाएगी? कम, तो प्रेशर भी कम। इसको हम वाई डिसेंट करेंगे। बात समझ गए कि नहीं? एक्चुअली जेवीपी का जितना भी एसोसिएशन है वो प्रेशर इन द राइट एट्रियम के साथ। बात समझ गए? और प्रेशर इन द राइट एट्रियम हमें क्लिनिकली जिस वेन के अंदर पाई जाती है वो क्या है? इंटरनल ट्यूबुलर वेन होता है। अब समझ गए कि नहीं? तो दिस व्हाट ऑल अबाउट जेवीपी इज ऑल अबाउट। अब देखें, मैं यहाँ पे लिखता हूँ फॉर एग्जांपल, देखें यहाँ पे
A फॉर एट्रियल कंट्रैक्शन। एट्रियल क्या होता है? कंट्रैक्शन। देखिए इसमें हमें तो पता है ना कि एट्रिया कब काम है, लेकिन इसके अंदर एक्स है। एक्स का मतलब क्या है? रिलैक्सेशन। जब एट्रियल कंट्रैक्शन है तो ए वेव है, लेकिन जब उस एट्रिया की एक्स मीन क्या है? रिलैक्सेशन, तो एक्स वेव होता है। और जब इसका मतलब ट्राई सी का मतलब क्या है? ट्राई कास्केड वाल। ट्राई कास्केड वाल के ऊपर बल्जिंग से कौन सा वेव आता है? टी वेव आता है। इस तरह याद कर सकते हैं, ठीक है ना। थोड़ा बहुत अपना माइंड बना लेंगे, एग्जाम में इससे 1 या 2 क्वेश्चन जरूर आ सकते हैं, ठीक है। ओके, अब इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाएंगे कि another very important topic that is called causes of raised JVP। लिखे कि वो कौन कौन सी causes है जिसमें JVP नॉर्मल से क्या हो जाती है? रेज हो जाती है। तो हेडिंग दे दे, मुश्किल तो नहीं इतना ज्यादा। ओके, लिखे causes of raised JVP। रेज JVP। ओके, नंबर 1 इसमें लिखे ट्राइकास्पिड स्टेनोसिस। ट्राइकास्पिड स्टेनोसिस। स्टेनोसिस का मतलब नेरोइंग। अगर वाल्व अपनी डायमीटर में नेरो हो जाए तो क्या कहते हैं? ट्राइकास्पिड स्टेनोसिस। नेक्स्ट लिखे ट्राइकास्पिड रीगर्जिटेशन। ट्राइकास्पिड रीगर्जिटेशन। नेक्स्ट लिखे राइट साइड हार्ट फेलियर। राइट साइड हार्ट फेलियर actually the amount of blood ejected by a healthy heart in 1 minute is cardiac output which is 5 लीटर। लेकिन अगर हार्ट 1 मिनट में 5 लीटर से कम ब्लड निकाले तो उससे बॉडी की डिमांड पूरी नहीं होगी, इसको हार्ट फेलियर कहते हैं। क्लियर है? वो भी बताने लगा। आखिर में एक कंडीशन लेके पेरिकार्डियल इफ्यूजन, ये नाम सुना है कि नहीं? पेरिकार्डियल इफ्यूजन, और इसके साथ एक और कंडीशन होता है दैट इज कॉल्ड कार्डियक टेम्पोनाट। इसको क्या कहते हैं? कार्डियक टेम्पोनाट, ठीक है। वो भी हम पढ़ेंगे बाद में, लेकिन ये मेन पॉइंट याद रखें कि आप लोगों को पता चले कि इससे मतलब क्लिनिकली, क्योंकि पैथोलॉजी हमने पढ़ी है उसमें हमने मेंशन करना है। अब देखें यहाँ पे प्लीज फोकस करें, इस राइट एट्रियम से ब्लड किस वेंट्रिकल में जाएगी? राइट वेंट्रिकल। तो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के दरमियान कौन सा वाल होता है? शाबाश, दिस इज ट्राइकास्पिड वाल। ऐसा है कि नहीं? इधर फोकस करें सारे। अगर किसी डिजीज की वजह से इस ट्राइकास्पिड वाल की जो डायमीटर है वो क्या हो चुकी है? नेरो, तंग हो चुकी है। तो कैन राइट एट्रियम गिव देयर ऑल ब्लड टू द राइट वेंट्रिकल? नो। तो ज्यादातर ब्लड किस में रहेगा? राइट एट्रियम। जब ये ब्लड से भरेगा और ये ब्लड आगे देगा नहीं, तो बैक प्रेशर किस वेन पे जाएगा? सुपीरियर वीना केवा। और सुपीरियर वीना केवा वही प्रेशर किस वेन पे क्रिएट करेगा? तो जुगुलर वीनस प्रेशर क्या हो जाएगा? रेज हो जाएगा। तो ट्राइकास्पिड स्टेनोसिस कैन कॉज रेज जुगुलर वीनस प्रेशर। क्लियर है? अब इधर देखिए, अगर ये वाल है, ये ठीक है, ओपनिंग सही है, लेकिन वंस द ब्लड कम इनटू द वेंट्रिकल उसको तो आगे जाना चाहिए। कुछ कंडीशन में वाल ओपन तो होता है लेकिन वो दोबारा क्लोज नहीं होता। फेलियर टू क्लोज द वाल इज कॉल्ड रीगर्जिटेशन। क्या कहते हैं? रीगर। इसमें तो वाल की नेरविंग होती है और इसमें वाल की क्लोजिंग का इशू होता है। दिस इज कॉल्ड ब्लड फॉरवर्ड डिफेक्ट। उससे ब्लड आगे नहीं जा सकती एंड दिस ब्लड बैकवर्ड डिफेक्ट। क्लियर है? अब जब ब्लड यहाँ से ज्यादातर जब ये कंट्रैक्ट करेगा तो ब्लड तो पूरा आगे जाना चाहिए। अगर वाल ओपन रहे तो कुछ ब्लड वापस जाएगी कि नहीं? तो इसको अपना ब्लड भी आ रही है, कुछ यहाँ से गए तो वॉल्यूम क्या होगा? ज्यादा। इस पे प्रेशर ज्यादा, यहाँ पे प्रेशर ज्यादा, तो फिर जुगुलर वीनस प्रेशर क्या होगा? ज्यादा हो जाएगा। अब आते हैं राइट साइड हार्ट फेलियर। ऐसा कंडीशन इसमें राइट वेंट्रिकल इतना कॉन्ट्रैक्ट ना करे उसके लंग्स की डिमांड को पूरी करे, उसको राइट साइड क्या कहते हैं? हार्ट फेलियर। हार्ट फेलियर के अंदर पंपिंग एक्टिविटी कमजोर हो जाती है। तो जब ब्लड आगे पंप नहीं होगा तो ब्लड तो हार्ट में रहेगा, और जब हार्ट में रहेगा तो बैक प्रेशर सुपीरियर वीना केवा पे जाएगा क्या नहीं? तो फिर भी जनाब रेज जेवीपी होगा। नेक्स्ट पॉइंट ये पेरिकार्डियल इफ्यूजन, क्योंकि हार्ट जो है वो एक छोटे से केविटी में है जिसको पेरिकार्डियल केविटी कहते हैं। उस पेरिकार्डियल केविटी के अंदर अगर फ्लूइड की एक्सेस एक्यूमुलेशन हो जाए तो उसको क्या कहते हैं? पेरिकार्डियल इफ्यूजन। तो अराउंड द हार्ट इट्स एक्यूमुलेशन ऑफ फ्लूइड। ये फ्लूइड बाहर से हार्ट पे प्रेशर लगाएगी कि नहीं? और जब फॉर एग्जांपल एक हार्ट है उसके बाहर आपने बहुत सारा पानी करा के, तो वो पानी एक प्रेशर क्रिएट करेगी हार्ट के ऊपर, और जब ये हार्ट को कंप्रेस करेगी तो वेंट्रिकल की रिलैक्सेशन या डायस्टोल या सिस्टोल होगी?
नहीं होगी। जब वो मैक्सिमम रिलैक्स नहीं करेगा, क्योंकि इसके बाहर फ्लूइड है, फ्लूइड उसको नहीं चाहेगा कि वो मैक्सिमम क्या करे, रिलैक्स करे। तो जब वो ब्लड लेगा नहीं तो वो क्या ब्लड निकालेगा। तो जब इसमें ब्लड आएगा कम तो बैकवर्ड ब्लड किस पे जाएगा, सुपीरियर एंड जुगुलर वेन पे। तो एक्चुअली दीज ऑल आर दोज कंडीशन इवेंचुअली व्हिच कैन लीड टू रेज जेवीपी। इससे जेवीपी क्या हो जाती है, रेज हो जाती है। इस तरह रेज जेवीपी के अलग भी हमारे पास बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट थे, लेकिन वो बात मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा पैथोलॉजी के अंदर कि रेज जेवीपी के काज इंक्रीज के ये है, लेकिन डिक्रीज के क्या है। या अगर रेज जेवीपी है तो हमें पेशेंट में एक आते कभी कभार हार्ट का मसला नहीं होता, इस सुपीरियर वीना केवा के अंदर क्या होता है, थ्रोम्बस बन जाता है बड़ा सा। इसको कहते हैं सुपीरियर वीना केवल ऑब्स्ट्रक्शन सिंड्रोम। तो अगर सुपीरियर वीना केवा ब्लॉक है वो इस वेन से ब्लड लेगा नहीं लेगा, तो इसके अंदर प्रेशर क्या होगा, वो भी रेज जेवीपी हो जाएगी। क्लियर है। या लंग्स जो है, इसका जो अपर पार्ट है लंग्स का, इसको कहते हैं एपेक्स। जो एपेक्स ऑफ द लंग्स है उसके अंदर एक ट्यूमर होता है, उसको हम कहते हैं पेनकोस ट्यूमर। इसका नाम क्या होता है, पेनकोस ट्यूमर। दिस इज द ट्यूमर व्हिच अराइजेस फ्रॉम द एपेक्स ऑफ द लंग्स। और जो एपेक्स है लंग्स के अपर पार्ट, ये सुपीरियर वीना केवा के नजदीक होती है। तो अगर एपेक्स ऑफ द लंग से ट्यूमर निकले और वो साइज में इतना बड़ा हो कि बाहर से वो किसको कंप्रेस करे, सुपीरियर वीना केवा, तो सुपीरियर वीना केवा ऑब्स्ट्रक्शन होगी कि नहीं, तो वो जुगुलर वेन से ब्लड नहीं लगी, तो फिर भी जुगुलर वेन के अंदर प्रेशर क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। तो देयर आर अ लॉट ऑफ कॉजेस व्हिच कैन कॉज रेज जेवीपी। लेकिन रेज जेवीपी का इनडायरेक्टली मतलब फिजियोलॉजी में ये है, फिजियोलॉजी की बात कर रहा हूँ, तो व्हाट इज एग्जैक्टली प्रेशर इन विच एट्रियम, राइट एट्रियम ऑफ द हार्ट। ठीक है। इसमें जो अपवर्ड और ये नेगेटिव या डाउनवर्ड पीक्स आती है, ये हमें ये बताती है कि एवरी कार्डियक साइकिल के अंदर देयर इज अ रिपीटेड चेंज इन द प्रेशर इन राइट एट्रियम एंड राइट वेंट्रिकल, स्पेशली ड्यूरिंग सिस्टोल एंड डायस्टोल। ठीक है। अब इधर देखें, आप लोग मुझे ये बताएं, देखें ये कौन सा वेव था, क्या बात ए, ये क्या है एक्स, ये कौन सा है टी, ये क्या है एक्स प्राइम, ये क्या है वी, और ये जेवीपी है। क्लियर है कि नहीं। अब देखिए अगर हम इसको यहाँ पे ए एक्स, इसके बाद क्या होता है टी एक्स प्राइम, दैट इज वी एंड दैट इज वाई। अब इधर देखिए ना, यहाँ पे एट्रियल डायस्टोल है, क्या है एट्रियल डायस्टोल, और यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल्व क्या हो चुका है, हाँ जी क्लोज, क्या हो चुका है क्लोज, लेकिन अभी तक बल्ज नहीं है। जब वो बल्ज होगा तो फिर क्या आएगा, जी वेव। यहाँ पे एक्स के खत्म होने में ट्राइकस्पिड वाल्व की क्या होती है, क्लोजर, और उसकी क्लोजर से जो साउंड आता है दैट इज कॉल्ड S1। ये क्वेश्चन भी आता है कि जुगुलर वीनस वेव फॉर्म के किस एरिया के अंदर S1 सुनने को मिलता है, एट द एंड ऑफ द एक्स डिसेट। कहाँ पे, एक्स डिसेट, क्योंकि यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल्व की क्या होती है, क्लोजिंग होती है। ठीक है जी। फिर यहाँ पे ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज है कि ओपन है, हाँ जी क्लोज है। अब देखिए ये एक्स डिसेंट क्या बता रहे हैं, शाबाश, देखे ना एक्स प्राइम क्या बता रहे हैं, जो बल्जिंग है वो खत्म हो चुकी है, वेंट्रिकल बाहर ब्लड निकाल रही है और वो ट्राइकस्पिड को नीचे अपने साथ हैंग आउट कर रही है। फिर इसके बाद ये जो वाई है ये क्या बता रही है, एक्स वी क्या बता रही है, एनीवन, राइट एट्रियम की फिलिंग हो रही है। लेकिन ये जो एक्स प्राइम है, यहाँ पे वेंट्रिकल से मतलब ब्लड बाहर जा रही है कि नहीं, बाहर जा रही है, तो यहाँ पे एट्रिया के अंदर प्रेशर कम हो रही है। तो जब ब्लड बाहर जाएगी ब्लड, तो इसका मतलब यहाँ पे फिर पल्मोनरी वाल्व की क्या हो जाएगी, क्लोजर से क्या आएगी, S2 हार्ट आउट आएगी। तो एक्स डिसेंट के आखिर में S1 होता है, एक्स प्राइम डिसेंट के आखिर में S2 होता है। ठीक है। तो अगर किसी ने ये दो पॉइंट सिर्फ याद करने हैं तो याद कर ले, इंपोर्टेंट है, वरना जो वेव है वो भी आप लोग को आने चाहिए, दैट इज मोर देन एनफ। ठीक है। इसके बाद लेकिन अस्कल्टेशन साइट, अस्कल्टेशन साइट कौन कौन से होता है यार, समझ गए कि नहीं। ओके। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग दे दे कि व्हाट इज मेंट बाय अस्कल्टेशन साइट। ओके। एक्चुअली अस्कल्टेशन साइट का मतलब when we examine the patient for cardiovascular exam, so we put stethoscope on different areas of the chest, और इससे हमें डिफरेंट हार्ट के साउंड सुनने को मिलते हैं, तो क्या कहते हैं अस्कल्टेशन साइट।
ऑस्कल्टेशन साइट का इनडायरेक्टली मतलब ये है कि हमने चारों वाल के ऊपर स्टेथोस्कोप रखना है। उसमें माइट्रल वाल भी है, ट्राइकस्पिड वाल है, पल्मोनरी है और एओर्टिक वाल है। एग्जाम में आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इन वाल्व्स की जगह कौन कौन सी है, बस ये पूछते हैं। देखिए एक डायग्राम ड्रा करते हैं, उसके जरिए फॉर एग्जाम्पल दिस इज द स्टर्नम, चेस्ट बोन इज कॉल्ड स्टर्नम, दिस इज द स्टर्नम दैट इज नोन एज चेस्ट बोन। इसके तीन पार्ट्स हैं, दिस इज मेनोब्रियम, बॉडी एंड जिफाइड प्रोसेस। ठीक है, अब इधर प्लीज फोकस करें, यहाँ पे फर्स्ट स्ट्रिप ऊपर होती है क्लेविकल के नीचे, तो पता है ना। फॉर एग्जांपल इधर देखें, अगर ये बोन हम ले ले क्लेविकल, ये क्या है क्लेविकल, तो इस क्लेविकल बोन के बिल्कुल नीचे कौन सी रिब है, फर्स्ट रिब है। अब ये तो स्टर्नम है ना, ये स्टर्नम है, इसका जो डायरेक्ट पार्ट है ये मेनोब्रियम है, दैट इज कॉल्ड, दिस इज कॉल्ड बॉडी एंड दिस इज, तो इस मेनोब्रियम और इस बॉडी के दरमियान ये एक पॉइंट नजर आता है कि नहीं, इसको स्टर्नल एंगल कहते हैं। क्या कहते हैं, या एंगल ऑफ लुईस कहते हैं। अब इस टर्नल एंगल के सामने जो रिब्स हमें नजर आती है दैट इज सेकंड रिब। क्या है, हम प्रैक्टिकली रिब्स की जो काउंटिंग स्टार्ट करते हैं वो सेकंड रिब से करते हैं, क्योंकि फर्स्ट रिब पाल्पेट करना मुश्किल होता है, क्योंकि फर्स्ट रिब लाइज अंडर दी क्लेविकल, ये क्लेविकल के नीचे होती है, और यहाँ पे इसको कहते हैं थोरेसिक इनलेट। क्या कहते हैं, थोरेसिक इनलेट। तो जो क्लेविकल और फर्स्ट रिब के दरमियान स्पेस है उसका कहते हैं थोरेसिक इनलेट। बट वी स्टार्ट काउंटिंग ऑफ द रिब फ्रॉम विच रिब, सेकंड, बिकॉज इट लाइज इन फ्रंट ऑफ द टर्नल एंगल। ठीक है, अब यहाँ पे इस टर्नल एंगल के सामने कौन सी रिब होगी, सेकंड, ये कौन सी रिब है, सेकंड। फिर इसके बाद देखें थर्ड, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल थर्ड, फिर फोर्थ होगी इस तरह, ठीक है, फोर्थ इस तरह, फॉर एग्जाम्पल फोर्थ, फिर सिक्स इस तरह, ये 12th रिब तक जाएगी। क्लियर है। अब हमारा टारगेट क्या है, अगर हम टर्नल एंगल देखें, दिस इज द फर्स्ट रिब, ठीक है, फर्स्ट, और इसके बाद ये क्या है, सेकंड रिब है। हर दो रिब के दरमियान जो स्पेस है उसको इंटरकास्टल स्पेस कहते हैं। तो दिस इज द फर्स्ट इंटरकास्टल स्पेस, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होगा, सेकंड इंटरकास्टल, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ। तो हमारे बॉडी में 11 इंटरकास्टल स्पेस होती है ऑन ईच साइड ऑफ द स्टर्नम। वैसे 12 रिब्स होती है, लेकिन इंटरकास्टल स्पेस आर 11 इन नंबर। अब देखें यहाँ पे, अगर फॉर एग्जांपल हम देखें, मैं अगर इस तरह देखूं फॉर एग्जांपल अपने में, ये मेरा राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है, तो अगर हम लेके फॉर एग्जांपल दिस इज द लेफ्ट साइड ऑफ द चेस्ट, ये कौन सा होगा, राइट साइड होगा। बस आप लोगों को ये दो तीन पॉइंट इसमें ऑस्कल्टेशन साइड से ये है। अगर आप स्टेथोस्कोप फॉर एग्जांपल ये देखें, फर्स्ट इंटरकास्टल, सेकंड, थर्ड, फोर्थ एंड फिफ्थ, अगर आप फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस के अंदर स्टेथोस्कोप रखें तो वहां पे आपको जो वाल्व नजर आएगा दैट इज कॉल्ड मेट्रल वाल्व। ये कौन सा होगा, मेट्रल वाल्व। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कि मेट्रल वाल्व ये कहाँ पे है। एग्जामिनर आपसे ये पूछेगा कि वेयर इज मेट्रल वाल्व ऑस्कल्टेट, आपको सर स्टेथोस्कोप पकड़ाएगा, ये पेशेंट पड़ा हुआ है, आप इसकी सिर्फ स्टेथोस्कोप मेट्रल वाल्व पर रख लें। तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि जब पेशेंट के पास आप जाएंगे तो यू शुड नो दैट मेट्रल वाल्व प्रेजेंट ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम। ये किस साइड पे होता है, लेफ्ट साइड पे। फिर मैंने कहाँ पे जाना है, लेफ्ट साइड पे, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में जाना है। लेकिन मुझे पता कैसे चलेगा, मैं सबसे पहले स्टर्नल एंगल मालूम करूंगा, उसके सामने जो इंटरकास्टल स्पेस मुझे मिलेगी वो सेकंड होगी। फिर नीचे काउंट करेंगे तो सेकंड, थर्ड, फोर्थ और किस में जाएंगे, फिफ्थ में जाएंगे। और फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस के अंदर जो वाल्व हमें नजर आएगी मेट्रल वाल्व। ठीक है, यहाँ पे लेके हाँ जी, फिफ्थ ICS इंटरकास्टल स्पेस on which side, on the left or right, left side of the sternum। ठीक है, left side of sternum। और कुछ बुक वाले कहते हैं कि it is at a distance from the sternum around about 10 centimeter। कितना होता है, 10 centimeter, मतलब 9 to 10 centimeter। हाँ, अगर ये कौन सा इंटरकास्टल स्पेस है, फिफ्थ, यहाँ पे अगर sternum के साथ आप स्टेथोस्कोप रखें तो आपको माइट्रल वाल्व की फीलिंग नहीं आएगी, क्योंकि माइट्रल वाल्व प्रेजेंट इन द फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस बट एट अ डिस्टेंस फ्रॉम द स्टर्नम। स्टर्नम से 9 to 10 सेंटीमीटर अवे होता है। क्लियर है, ये पॉइंट याद रखना है। इधर देखिए, अगर फॉर एग्जांपल इधर देखिए आसान, ये फर्स्ट है, सेकंड, फोर्थ, फिफ्थ, यहाँ पे है ना, फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस में यहाँ पे नहीं है, ये थोड़ा सा इधर है। अगर हम क्लेविकल को देखें, क्लेविकल जिसके ये मिड है कि नहीं, अगर हम इस मिड ऑफ द क्लेविकल से एक लाइन ड्रा करें तो फिर एट अ डिस्टेंस फ्रॉम द स्टर्नम आएगी कि नहीं। तो आप देखें, फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम,
9 to 10 centimeter away from the sternum at mid clavicular line there is which wall? Mitral valve. यहाँ पे क्या होता है? Mitral valve होता है. क्लियर है कि नहीं? तो mitral valve की जगह जो है MCQs में याद रखे, it is also known as apex of the heart. तो क्या कहते हैं? Apex of the heart. इसको apex भी कहते हैं. तो अगर आपको एग्जाम में आ जाए कि apex of the heart को अस्कल्टेट करे, तो आपको पता होना चाहिए कि मैंने किस इंटरकॉस्टल स्पेस में जाना है? फिफ्थ में जाना है. स्टर्नम की किस साइड पे? लेफ्ट साइड पे एट द मिड क्लेविकुलर लाइन पे जाना है. क्लियर है? एक पॉइंट ये है. अब आते हैं यहाँ पे. अब देखिए यहाँ पे अगर फॉर एग्जांपल हम स्टेथोस्कोप रखे, ये कौन सा इंटरकॉस्टल स्पेस है? फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है. लेकिन ये फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस है, लेकिन ये बिल्कुल किसके साथ है? नियर टू द स्टर्नम. स्टर्नम के साथ अगर हम फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस पे स्टेथोस्कोप रखे, तो यहाँ पे जो वाल्व हमें मिलता है दैट इज नोन एज ट्राइकस्पिड वाल्व. कौन सा वाल्व होता है? ट्राइकस्पिड वाल्व. ठीक है. तो ट्राइकस्पिड वाल्व की जो लोकेशन है वो आप लोगों ने याद रखना है. आज फोर्थ इंटरकॉस्टल स्पेस ऑन विच साइड? ऑन द लेफ्ट साइड नियर टू द स्टर्नम. ये इसके साथ लिख ले, नियर टू द स्टर्नम. ये ट्राइकस्पिड वाल्व है. ये प्रैक्टिस है, आप लोगों को पता होगा. आप हॉस्पिटल जाते हैं, लेकिन आपको कहें कि यार एपेक्स ऑफ द हार्ट मालूम करें और आप डायरेक्ट स्टेथोस्कोप पेट पे रखें फॉर एग्जांपल. ठीक है ना? या आप कहते हैं एपेक्स ऑफ द हार्ट मालूम करें, आप स्टेथोस्कोप एक्सिला के नीचे रखें. क्लियर है? कहने का मतलब ये है जो डॉक्टर्स होते हैं वो आपसे परफॉर्म नहीं करवाते, वो सिर्फ आपकी अप्रोच को चेक करते हैं कि उसको पता भी है कि ये चीज कहाँ पे है कि नहीं. इफ यू नो द एरिया, तो जो एक्सपीरियंस है वो प्रैक्टिस के साथ खुद बहुत आ जाए. फिर आप लोगों को तो एटलीस्ट पता होना चाहिए ये पॉइंट है कहाँ पे. इफ यू नो द थ्योरी, तो प्रैक्टिस तो डेली आप आज 10 पेशेंट देखेंगे, कल 1000 पेशेंट देखेंगे, तो नंबर्स ऑफ द पेशेंट देखने से इंसान की प्रैक्टिस बेहतर हो जाती है. लेकिन पहले यू शुड नो द पेशेंट. इफ यू डोंट नो, तो फिर प्रोफेसर क्या कहते हैं? लीव ले लो, 3 महीने घर बैठकर पढ़ो, फिर वापस आ जाओ. समझ गए कि नहीं? हमारे साथ ये हुआ है ना, बहुत से स्टूडेंट है हाउस जॉब में आते हैं, वो कुछ ना कुछ ऐसी चीजें बोलते हैं कि सोच भी नहीं रहता. ठीक है ना? मतलब ब्लेंडर मारते हैं. हाउस जॉब के अंदर ऐसे वाक़े भी है कि टेस्टिस पैंक्रियाज में होते हैं. ठीक है ना? ये भी हमने सुने हैं, ये लोग बताते हैं. रियली एक्चुअली आप लोग कहोगे कि फिर उन लोगों ने पास कैसे किया होता है. देखिए हर इंसान जो पास है वो काबिल जरूर नहीं है कि वो काबिल भी है. पास तो किस्मत से भी इंसान होता है. समझ गए कि नहीं? जानते हो कुछ ऐसे लोग कि जिससे इंसान को होता भी नहीं कि कैसे पास, वो भी पास है कि नहीं? इस तरह पास फेलियर विल नॉट डिफरेंशिएट योर एबिलिटी. क्लियर है कि नहीं? आप लोग को यही समझा रहा हूँ कि हाउस जॉब में खुदा न खास्ता जो बंदा ब्लेंडर करे, या जिसको ना एक कोई चीज, एक दिन प्रोफेसर कहेगा पढ़ो, दूसरे दिन कहेगा पढ़ो, तीसरे दिन वो कहेगा घर जाओ, 3 महीने पढ़ो, फिर वापस आओ. ठीक है ना? वो 3 महीने आपके ज़ाया हो जाएंगे. ठीक है? वो आपको ल्यू पे रखते हैं, या आपसे फिर वार्ड बॉय वाला काम किया जाएगा. आपने डॉक्टर के लिए बाहर से चाय लानी है, फिर खाना लेके आना है, इस तरह करवाते हैं. ठीक है ना? ये आपकी ड्यूटी 8 से 2 होगी, वो आपको कहेगा आज रात गुजार के जाना. ठीक है ना? 24 घंटे लगा के जाना, 48 घंटे लगा के जाना. ये फिर इंसान को तंग करते हैं. और जब आप ऊपर प्रोफेसर है, कुछ कह भी नहीं सकते. ठीक है ना? तो फिर करना पड़ता है. सही है? तो कहने का मतलब ये है कि अभी से इंशाल्लाह ये चीजें पता होगी. अभी एनालिस्ट स्टेप 2 एग्जाम हुआ है उसकी, उसमें प्रैक्टिकली वो पेशेंट बिठाते, वो रियल पेशेंट नहीं होते, वो क्लास 4 होते, लेकिन वो ड्रामा करते थे. क्लास 4 को समझाया होता है कि जब स्टूडेंट आए तो आपने थोड़ी सी चीजें मानी, चिल्लाना है ताकि स्टूडेंट आपसे कंफ्यूज हो जाए. तो जब आप उसको टच करते हैं, वो कहते नहीं मुझे दर्द हो रहा है, तो वहाँ पे हम रुक जाते हैं कि यार क्या हो गया. ठीक है ना? नहीं, यू शुड बी कॉन्फिडेंट इनफ दैट यू शुड फुलफिल योर रिक्वायरमेंट ऑफ एग्जामिनेशन. बीइंग अ डॉक्टर, आपके पास बहुत सारी ऐसी केसेस आती है इसमें बंदा एक होगा और उसके साथ सारे गाँव आ जाते हैं. समझ गए कि नहीं? तो वहाँ पे फिर इंसान से 1-2 खराब हो जाते हैं. ठीक है ना? कभी कभार किसी को गन शॉट इंजरी होती है या रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट होता है, बंदा एक है, लोग 20 है और हर एक के पास लाठी है. ठीक है ना? तो वहाँ पे इंसान को समझ नहीं आती कि मैंने क्या करना है. वो ट्रिक्स आप लोगों को बताऊंगा कि करना क्या है. कुछ होती है हॉस्पिटल के अंदर एस्केप मेथड, जहाँ पे आपको भागना पड़ता है. क्लियर है कि नहीं? वो अलग होती है. ठीक है ना? वो एस्केप मेथड होती है. ठीक है? ओके जी. तो ये चीजें होती है. असल में उस टाइम पे जो टेम्पर है इंसान लूज कर जाते हैं, नहीं पता होता, क्योंकि जो फैमिली वाले बेचारे स्ट्रेस में होते हैं कि क्या होगा. ठीक है? ओके जी. MLC केसेस ज्यादा आती है. व्हाट इज MLC? MLC का मतलब मेडिको लीगल केसेस. ठीक है? पुलिस में जिस तरह कोई बंदा है, किसी ने मारा नहीं होगा और आपको कहेगा डॉक्टर साहब देखो ना यार उसने मुझे मारा है, 2 हड्डियां जो है ना टूट
के और वैसे आप बैंडेज करें, ठीक है, और एक्सरे किसी और का लगा दें, क्लियर है, वो आपको 20,000 देगा और उस बंदे से 1 लाख लेगा, क्लियर है कि नहीं। तो ऐसे लोग आते हैं, ऐसा ना हो कि ये काम शुरू करो, ठीक है ना, ये काम भी नहीं होनी चाहिए। और MLC केस हर एक डॉक्टर नहीं कर सकता, इसकी लिमिटेशन है। अगर उस केस पे गए तो फिर पटवारी बहुत पीछे रह जाते हैं, ठीक है ना। हाँ ओके, तो इसका मतलब ये है, बस बात है नहीं, माइट्रल वाल्व और ट्राइकास्पिड वाल्व, ठीक है। अब आते हैं सेकंड इंटरकास्पिड, इधर देखें, अगर हम स्टेथोस्कोप को इधर रखें, इधर देखें, विच फेस, वेरी गुड, ऑन विच साइड, यहाँ पे पल्मोनरी वाल्व होता है, कौन सा वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, ठीक है। तो पल्मोनरी वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, ठीक है, यहाँ पे देखें सेकंड इंटरकास्टल स्पेस ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ sternum, ठीक है, साइड ऑफ sternum, नियर टू द sternum, ठीक है, लेफ्ट साइड नियर टू द sternum। फिर इस पल्मोनरी वाल्व के बिल्कुल एग्जैक्टली अपोजिट साइड पे, किस साइड पे, राइट पे, अगर हम किस स्पेस में स्टेथोस्कोप रखें, सेकंड, यहाँ पे इयोटिक वाल्व होता है, कौन सा वाल्व होता है, इयोटिक वाल्व। यहाँ पे लेके इयोटिक वाल्व सेकंड इंटरकास्टल स्पेस ऑन दी, वेरी गुड, राइट साइड ऑफ दिस sternum, ठीक है। तो यहाँ पे इयोटिक वाल्व होता है। एक्चुअली ये अस्कुल्टेशन साइट इसलिए जरूरी है कि कुछ लोग आते हैं, उसको हार्ट के अंदर वाल्व के मसले होते हैं, उसको कहते हैं वाल्वुलर हार्ट डिजीज, क्या कहते हैं, वाल्वुलर हार्ट डिजीज, कुछ कीनोस होते हैं, कुछ रिगर्जिटेशन होते हैं, तो उस समय हमें पता होना चाहिए कि कौन सा मरमर किस वाल्व के अंदर है। फिर कार्डियोलॉजी के अंदर ये काम होती है, लेकिन फर्स्ट ईयर के लिए बेसिक के लिए साइड याद रखना, कौन सी साइड का हम कौन सा वाल्व को अस्कल्टेट करते हैं। देखें, अगर हम देखें तो sternum की लेफ्ट साइड पे टोटल कितनी वाल्व है, 3 है, लेकिन राइट साइड पे 1 वाल्व है, विच कॉल्ड इयोटिक वाल्व, ठीक है। यहाँ पे देखें, अगर इसको इयोटिक वाल्व को हम मिलाए किसके साथ, पल्मोनरी, पल्मोनरी से हमने मिलाए किसको, हाँ जी, ट्राइकास्पिड, और ट्राइकास्पिड को दैट इज कॉल्ड जेड पैटर्न, उसका कहते हैं जेड पैटर्न कहते हैं। तो जेड पैटर्न ऑफ द चेस्ट एग्जामिनेशन इनडायरेक्टली अस्कुल्टेशन साइड ऑफ द हार्ट, ठीक है। तो जेड पैटर्न का मतलब होता है कि हम कौन सी साइड देखते हैं, अस्कल्टेशन साइड फॉर ऑल वाल्व्स ऑफ द हार्ट, ठीक है। ब्रेक करें, समझ गए कि नहीं, दिस व्हाट वेयर, और इसके अंदर हम डिफरेंट मरमर सुनेंगे। अब आप लोग कहोगे सर वो मरमर क्या है, वो इंशाल्लाह सीवीएस पैथोलॉजी में पढ़ेंगे कि मिड डायस्टोलिक मरमर क्या है, होलो सिस्टोलिक मरमर क्या है, विल डिस्कस इट इन पैथोलॉजी, ठीक है। मैं आप लोगों को बाद में सब बताऊंगा, देखिए अभी से ध्यान में रखें, मैं कहूंगा पेशेंट प्रेजेंटेड टू द क्लिनिक विद अ हिस्ट्री लाइक दिस, आखिर में मैं कहूंगा अस्कुल्टेशन शोज mid diastolic murmur at the level of fifth intercostal space on the left side at mid clavicular line। एटलीस्ट पता होना चाहिए कि या तो माइट्रल वाल्व कीमोसिस है या रिगर्जिटेशन है। फिर उसमें ABCD ऑप्शन में ट्राइकास्पिड इयोटिक होगा। तो अगर चारों वाल्व है, एक वर्ड से पता चलता है कि वो चीज तो है, जिसका आंसर माइट्रल है। एक चीज पता होने से आपको इंस्टीट्यूट बताना है, ठीक है। तो प्लीज एटलीस्ट पीपल शुड नो इन वाल्व को अस्कल्टेट करने की, ठीक है। 10 मिनट ब्रेक करें, हाँ जूम आया।